अगर कोविड ने आपको परेशान कर रखा है और 3-4 महीनों के लिए आपको पहाड़ों में गुम हो जाना है या बीचेस के पास आना है या ऑफ रोडिंग करना है, देन अफ्रीका ट्विन इज योर बेस्ट कंपेनियन। सो लेट्स रिव्यू दिस बाइक। We have been riding this beautiful machine, this monstrous machine, since last 5 days and covered more than 1100-1200 kilometers. And Africa Twin के बारे में बात करेंगे। So this is twin cylinder engine, 97 bhp, 103 Nm of humongous torque, liquid cooled engine है ये। And boy oh boy, this is a hoot to ride motorcycle. Be it city, be it highway, be it off road. So let's talk more about this bike. The performance, the pros, the cons, सब इसके बारे में बात करेंगे। So let's get started. So before I talk more about the electronics and engine and tires and brakes, उससे पहले बात करते हैं कि ये बाइक अलग अलग टेरेन पे कितना अच्छा परफॉर्म करती है। So let's talk about the performance part of the Africa Twin. So when I took this bike from Big Wing Honda, that time traffic was there, evening time पे बाइक लिया था and I was थोड़ा सा मतलब even though I ride V-Strom 650 which is also quite heavy bike but इसको देख के ही एक वो big bike presence आता है। the way it इसका tank है जो front से जो सामने से दिखती है, so it's quite intimidating at first but when I swung my leg over it and start किया bike को and city में से चला रहा था, it was quite easy because of the low seat height which is adjustable, so short riders can also ride this bike. जैसे किरण ने भी ये bike चलाई थी and she was more happy riding this bike. So after the city it was the time to hit the highways and highways में this performs brilliantly well. For initially 100 kilometers I have to like understand the bike and its power because the 97 bhp of this bike जो है वो बहुत ज़्यादा mind boggling है. So initially you have to be in control with the bike because it cannot be controlled if you are not a well seasoned rider. So initial torque with the Africa Twin is superb. कोई भी gear में आप इसको चलाओ, you get enough power to throttle and to overtake on the highways. And when you go off road, और आपको रास्ते बिल्कुल भी अच्छे नहीं मिलते हैं and there are vehicles, cars, bikes struggle on those road, that time you are like you go like a boss. You just have to stand up and ride the bike through it. ये देखो कुएं हैं, कुएं। You won't feel a single pothole या unevenness या फिर जो भी ख़राब रास्ते ऑफर करते हैं उस सब को ये बाइक अच्छे से परफॉर्म करती है और अच्छे से टैकल करती है। सो इन दिस ओवरऑल वीडियो आई विल बी टॉकिंग अबाउट अफ्रीका ट्विन एंड आई विल साइमल्टेनियसली कंपेयर दिस विद अदर एडवेंचर बाइक्स ऑल्सो बिकॉज आई ओन V-Strom 650। हाउएवर V-Strom 650 का इसके साथ कंपेरिजन बिल्कुल भी नहीं है। हर 10 मिनट पर रुकने का मन करता है। Just to give you the comparison how I felt about the Africa Twin being a V-Strom 650 owner, so ये video में काफ़ी वो cues मिलेंगी and I rode CB500X also, so उसके बारे में भी थोड़ा बहुत बात होगा। ये video में किरण भी उसके views देगी ये bike के बारे में। So talking about the ride quality of this bike, city में आपको weight feel होगा definitely because 239 kgs is a quite a lot. So अगर आप ये bike खरीदने वाले हो तो I am sure ये city में नहीं चलाने वाले हो, this will be mostly on highways and off road. So city में weight feel होगा, highways पे the real character of this bike comes out. So city में तो आपको इसका weight feel होगा but maneuvering या फिर tackle करना traffic को बहुत easy रहेगा because of the wide handlebar, आप easily निकल जा सकते हो but एकदम bumper to bumper traffic है तो definitely you will get bored and yes after a ride 1.5 hours के बाद में you will feel that heat on your legs, so that is always there because it's a 1100cc bike, what can you expect more. Uske baad mein aap highway pe jaate ho to I feel Indian highways do not make justice to this 1100cc Africa Twin because I had to take a good time to understand the power band and the power curve because the power delivery is so linear but at the same time quite surprising. Aap third fourth gear ke baad mein agar aap हैवी पुश देते हो, हैवी थ्रॉटल करते हो तो बाइक जस्ट गोज लाइक अ रॉकेट। एंड इफ़ आई टॉक अबाउट द ऑफ रोड, दिस बाइक क्या बोलूँ, राइड क्वालिटी जो है, यू जस्ट हैव टू स्टैंड अप, सैडल अप एंड निकल जाना है। कोई भी रास्ते, कोई भी पॉट होल, कोई भी
ये अगर ऐसा रास्ता है तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है. एंड हैंडल बार्स आर क्वाइट वाइड, सो यू विल नॉट फील एनी वेट. एंड द सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ दिस बाइक इज़ क्वाइट अराउंड योर लेग्स, तो आपको ये कभी भी फ्रंट या फिर रेयर हैवी नहीं लगेगी. ऑल रीजन में दिस बाइक शाइन्स अ लॉट. सो टॉकिंग अबाउट द सस्पेंशन ऑफ द बाइक, बोथ फ्रंट एंड रेयर आर एडजस्टेबल. आई डिड नॉट फिडल विद द फ्रंट सस्पेंशन बिकॉज इट वॉज क्वाइट गुड, बट द रेयर सस्पेंशन केम विथ मिडिल सेटिंग, मतलब लो या फिर आप हाई रख सकते हो. वहाँ पे एक नॉब आता है, उसको हाई पे करने के बाद आई वॉज फीलिंग क्वाइट गुड, बिकॉज इफ इट इज ऑन द लोअर सेटिंग देन आपको जो है पॉट होल्स में या फिर अनइवन रोड्स पे बहुत सॉफ्ट लगेगा. सो इफ यू आर लाइक टू अप देन आपको शायद अच्छा लग रहा होगा, बट वी राइड लिटिल फास्ट, सो दैट्स द रीजन मैंने उसको मिडल सेटिंग में रखा था. तो जो रेयर सस्पेंशन था मैंने थोड़ा हार्ड सेटिंग पे रख दिया था, बिकॉज ऑफ दैट आई कुड टेक कॉर्नर्स अग्रेसिवली एंड अगर ऑफ रोड भी आ गया तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आ रही थी. सो द ओवरऑल राइड क्वालिटी ऑफ अफ्रीका ट्विन इज सुपर्ब. आई एम श्योर अगर आप सोलो भी हो या फिर 1+1 भी हो तो भी आपको बहुत मज़ा आने वाला है. आई एम 6 foot टॉल. आई थिंक अगर हैंडल बार राइजेस थोड़े से होते तो आई वुड हैव फेल्ट लिटिल मोर कम्फर्टेबल एंड स्टैंडिंग अप राइडिंग वुड हैव बीन मच मोर बेटर. सो देर आर लाइक बहुत सारे आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज आते हैं आपको, जिससे आप हैंडल बार राइजेस डाल के इसको थोड़ा और हाइटेड कर सकते हो, बट टॉक सेटिंग के साथ भी काफ़ी अच्छा था. टॉकिंग अबाउट द ब्रेक्स, आई हैव ऑलवेज बीन अ बिग फैन ऑफ होंडाज ब्रेक्स बिकॉज दे यूज़ निसिन के मास्टर सिलेंडर एंड ओवरऑल निसिन का सिस्टम यूज़ करते हैं. हम लोग के पास CBR भी थी एंड आफ्टर CBR वी अंडरस्टूड दैट हाउ इम्पॉर्टेंट द ब्रेक्स आर इफ यू आर राइडिंग लॉन्ग डिस्टेंसेज. एंड द सेम थिंग इज देयर विथ अफ्रीका ट्विन, निसिन के ब्रेक्स हैं एंड द फीडबैक फ्रॉम द ब्रेक्स एट लो स्पीड और हाई स्पीड और ऑफ रोड इज फिनॉमिनल. टॉकिंग अबाउट टायर्स एंड व्हील साइज, ये जो सेटअप है ना, दिस इज द सेटअप आई वॉन्ट इन माई ओन बाइक. कि अगर 21 inch का फ्रंट टायर हो, रेयर में 17 या 18 हो, तो दिस नथिंग लाइक इट. दिस इज द परफेक्ट कॉम्बिनेशन फॉर आर इंडियन हाईवेज एज वेल एज द काइंड ऑफ राइड्स वी डू. अफ्रीका ट्विन में आपको 90-90 21 inch का फ्रंट ब्रिजस्टोन बैटलैक्स टायर आता है एंड रेयर में जो है 150-70-18 का टायर आता है. बिकॉज ऑफ द ह्यूज ग्राउंड क्लियरेंस आई वॉज एबल टू राइड दिस बाइक ऑन हाईवेज या फिर कोई भी बड़े बड़े स्पीड ब्रेकर्स है या फिर कोई भी ऑफ रोड सिचुएशन में आई वॉज नॉट हैविंग अ सिंगल डाउट कि वेदर दिस बाइक कुड डू दिस ऑफ रोड और नॉट, बिकॉज द सेम टेंशन या फिर सेम मुझे थोड़ा सा डर लगा रहता है विद द वी स्ट्रॉम 650 बिकॉज उसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 160 mm है एंड वो सम कार्ड के बाद में और भी वो कम हो चुका है. एंड दीज ब्रिजस्टोन बैटलैक्स टायर्स आर फिनोमिनल, बीट हाईवे सिटी और ऑफ रोड हर जगह बहुत अच्छे से परफॉर्म किया है. ऑफ रोड में थोड़ा इट कुड हैव बीन लिटिल बिट बेटर, बट देन देर आर मेनी ऑप्शंस अवेलेबल. अगर आप हार्ड कोर ऑफ रोड करने वाले हो तो देन यू विल हैव टू चेंज द टायर्स, बट ओवरऑल जो टूरिंग हम लोग करते हैं उसके लिए दीज टायर्स वर क्वाइट गुड. आई डिड नॉट फेल्ट कि कुछ इशू है या फिर ब्रेकिंग के टाइम पे कुछ इशू लग रहा है या फिर कॉर्नर के टाइम पे कुछ लग रहा है. सो ओवरऑल द पैकेज वॉज गुड. अफ्रीका ट्विन में बहुत सारे मोड्स आते हैं बट आई डिड नॉट ट्राई ऑल द मोड्स, दो तीन मोड्स ही ट्राई किए मैंने. द ABS ऑन दिस बाइक इज फिनॉमिनल. सो सीट हाइट ऑफ दिस अफ्रीका ट्विन इज लाइक समथिंग डिफरेंट. आई नेवर फेल्ट दिस कम्फर्टेबल ऑन दिस ह्यूज मोटरसाइकिल, क्योंकि जो है 790 mm के अराउंड सीट हाइट है. विद दैट दे हैव अचीव्ड अ 210 mm ऑफ ग्राउंड क्लियरेंस विच इज़ फिनॉमिनल, बिकॉज अपने यहाँ पे पॉट होल स्पीड ब्रेकर्स इतने सारे होते हैं. सो उसके लिए सीट हाइट एंड दैट थिंग वॉज फिनॉमिनल. आई फेल्ट कि मे बी बिकॉज ऑफ द सीट हाइट इज़ क्वाइट लो, दिस विंडस्क्रीन वॉज वेरी मच इन द फेस फॉर मी. तो मैंने इसको एडजस्टेबल ऊपर नीचे नहीं किया था बिकॉज दिस वॉज क्वाइट गुड फॉर मी. बट फॉर किरण उसको लग रहा था कि मैं विंडस्क्रीन के थ्रू ही देख रही हूँ बिकॉज शी इज़ 5'8", लेकिन किरण को ऐसा लग रहा था कि शी वॉज लुकिंग थ्रू द विंडस्क्रीन ओनली बिकॉज उसका हाइट जो है 5'8" है. फॉर मी 6 feet टॉल, मुझे इतना कुछ इशू नहीं लगा. बट द सीट हाइट इज़ क्वाइट लो. आई कैन ट्राई विद द हायर सीट ऑप्शन ऑल्सो, बिकॉज इसमें अगर मैं पैर रखूँ तो समटाइम्स आई फेल्ट बिट क्रैम्प. द सीट हाइट इज़ एडजस्टेबल ऑल्सो, सो यू कैन
एडजस्ट द सीट हाइट, अगर आप 6'2" 6'3" भी हो तो सीट हाइट आप इसकी बढ़ा के भी चला सकते हो, विच आई फील दैट वुड बी अ परफेक्ट चॉइस, बिकॉज समटाइम्स लॉन्ग राइड के बाद में आई वॉज फीलिंग स्लाइटली क्रैम्प बिकॉज ऑफ मेरा जो राइडर ट्राइंगल है वो थोड़ा सा क्रैम्प लग रहा था, तो अगर सीट हाइट थोड़ी और 10-20 से 30 mm ऊपर करेंगे तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा इफ़ यू आर अ टॉलर राइडर. इफ़ आई हैव टू समराइज दिस बाइक एंड फॉर होम दिस बाइक इज, दिस इज डेफिनेटली फॉर ऑल द एजेस बट नॉट फॉर द यंगर वंस, बिकॉज 1100 cc जो है काफ़ी पावर होती है एंड विथ पावर कम्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, सो दिस कैन नॉट बी योर फर्स्ट बाइक, दिस कैन बी योर सेकेंड और थर्ड बाइक, बिकॉज टू टेम दिस 97 horses यू नीड लॉट ऑफ एक्सपीरियंस, एंड अगर आप इंडिया में चलाने वाले हो तो यू विल डेफिनेटली नीड एक्सपीरियंस. इफ़ यू आस्क मी वॉट आई डेंट लाइक अबाउट अफ्रीका ट्वेन, देन आई वुड से कि ये जो सीट है थोड़ी सी नैरो लगी मुझे, बिकॉज आई बिन राइडिंग वीस फ्रॉम 650, उसकी जो सीट है वो काफ़ी ब्रॉड है, सो बट दे हैव आई थिंक इंटेंशनली मेड दिस नैरो बिकॉज ऑफ लाइक ऑल काइंड ऑफ राइडर्स कैन अकोमोडेट विद दिस बाइक, एंड आप खड़े रह के ईजिली इसको ऑफ रोड से निकाल सकते हो उसके लिए है, बट इफ़ योर राइड इज़ मोस्टली ऑन द हाईवेज देन ये सीट में थोड़े बहुत आपको मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे, बिकॉज स्लाइटली नैरो लगा एंड आई फेल्ट स्लाइट डिस्कम्फर्ट वाइल ऑन लॉन्ग डिस्टेंस राइड फ्रॉम गोवा टू मुंबई. वन मोर थिंग आई डेंट लाइक अबाउट द अफ्रीका ट्विन इज, इफ़ यू आर ऑन 6th gear देन यू हैव टू बी ऑन द 90+ स्पीड, उसके नीचे थोड़ा सा जो आपको थ्रॉटल रिस्पॉन्स है थोड़ा सा वियर देता है, बिकॉज आई राइड वी स्ट्रॉम 650, उसके ऊपर 6th gear पे भी आप इसको 50-60 के स्पीड पे चला सकते हो, तो 6th gear पे आपको रख के 70-80 नहीं करना पड़ता, देन यू हैव टू शिफ्ट डाउन एंड देन यू कैन राइड ऑन लाइक 70-80 kmph का स्पीड. वन मोर थिंग अबाउट द अफ्रीका ट्विन इज इट्स वेट, इट्स 239 kg, एंड इफ़ यू आर एडिंग मोर क्रैश गार्ड, जैसे यहाँ पे सिर्फ इंजन का क्रैश गार्ड है, अगर आप फेयरिंग का क्रैश गार्ड डालते हो, इफ़ यू आर पुटिंग अप पैनियर्स वगैरह बहुत सारे टॉप बॉक्स वगैरह डालते हो तो इट विल बी इवन मोर हैवियर बाइक्स, सो आई हैव ऑलवेज बीन अ फैन ऑफ लाइट मोटरसाइकिल. अगर इसमें 20 kg लाइटर हो जाती या फिर अराउंड 200 kg के आसपास अगर होती, देन दिस वुड हैव बीन डेफिनेटली ऑल टुगेदर मशीन, बट हैविंग सेड दैट 239 kg होने के बावजूद ये बाइक बहुत लाइट फील करती बिकॉज ऑफ इट्स सेंटर ऑफ ग्रेविटी एंड बिकॉज ऑफ इट्स लो सीट हाइट एंड गुड एंड वाइड हैंडल बार्स. मिरर्स ऑन द अफ्रीका ट्विन आर क्वाइट स्टेबल और काफ़ी ब्रॉड प्लेस्ड किए हुए, तो आपको समझ में आता है कि पीछे क्या चल रहा है, अगर और थोड़े बड़े भी होते तो भी कोई दिक्कत नहीं थी, बट द स्टॉक मिरर्स आर क्वाइट गुड. जितनी भी बाइक्स हम लोगों ने चलाई, आई डोंट अंडरस्टैंड कि सभी बाइक मैन्युफैक्चरर्स की हेडलाइट्स इतनी वीक क्यों होती है, आई डोंट अंडरस्टैंड दैट. सो इसके साथ भी अगर आप अफ्रीका ट्विन ले रहे हो तो आपको डेफिनेटली ऑक्स लाइट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है. वन मोर थिंग आई डेंट लाइक अबाउट द अफ्रीका ट्विन इज देयर हॉर्न प्लेसमेंट. आई नो इंटरनेशनली यही सेटिंग के साथ आता है, बट फॉर इंडिया दे शुड हैव चेंज द हॉर्न प्लेसमेंट, बिकॉज इंडिया में जो है ज़्यादा लोग कान पे भरोसा रखते रादर देन आइज, बिकॉज आई हैव ट्राइड नॉट यूजिंग द हॉर्न बट दे डोंट सी द पासिंग लाइट एंड दे जस्ट रिलाई ऑन द हॉर्न, बट जब भी पैनिक सिचुएशन होता है वो टाइम पे हॉर्न नहीं मिलता है, दिस इज़ आफ्टर 4-5 days ऑफ राइडिंग. मे बी इफ़ यू बाय दिस बाइक आफ्टर कपल ऑफ वीक्स यू विल गेट यूज टू इट, बट इवन आफ्टर 5 days आई वॉज नॉट कम्फर्टेबल. अगर सोच समझ कर हॉर्न मारना है तो ठीक है, बट अपने यहाँ पे कोई भी कभी भी अचानक से आता है तो फॉर दैट यू हैव टू बी रेडी. दिस इज जस्ट अ नेट पिकिंग गाइज अबाउट द अफ्रीका ट्विन. आई जस्ट वॉन्टेड टू गिव यू ऑनेस्ट फीडबैक. ओवरऑल आई एम लाइक ओवरवेल्म्ड रिव्यूइंग दिस बाइक एंड दिस 1100 cc मॉन्स्टर इज लाइक वन ऑफ द बेस्ट मोटरसाइकिल आउट देयर इन मार्केट. इफ़ यू आर लुकिंग फॉर लॉन्ग डिस्टेंस टूरिंग अराउंड द वर्ल्ड आपको करना है तो दिस बाइक कैन टेक यू देयर, बिकॉज विथ होंडा कम्स रिलायबिलिटी एंड इसको मेंटेन करना इज कंपेरेटिवली चीपर दैन अदर ऑप्शंस लाइक टाइगर्स और द BMWs. सो डेफिनेटली दिस शुड बी अ गुड पिक इफ़ यू आर अपग्रेडिंग फ्रॉम 500-600 cc के आसपास की बाइक्स आप अगर चलाते हो और उससे आपको अपग्रेड करना है, एंड यू नीड वन मोटरसाइकिल विच कैन डू ऑल द थिंग्स, एंड आपको इसको लॉन्ग टर्म रखने के लिए अगर आप सोच रहे हो देन अफ्रीका ट्विन इज़ योर आंसर. दिस विल be like a one motorcycle which can take you anywhere. Talking about the tires guys, these are tubeless tires with spoke wheels which is ideal for long distance and off-roading. So that's all guys from me about this Africa Twin and 1100 kilometers of ride.
If you have any more questions, do drop us your questions. We'll be happy to answer you. And if you are thinking of buying Africa Twin, then kyun ruke ho yaar? Bahut sahi bike hai. Definitely a good upgrade. And this can take you like aapke next 5 to 6 years aapko koi dusri bike dekhne ki zarurat nahi hai. So if you like this video, like karna, share karna video ko, subscribe karna channel ko. तो सचिन ने तो आपको बहुत अच्छे से होंडा अफ्रीका ट्विन के बारे में बता दिया होगा. मुझे लगता है कि मुझे भी अपनी पर्सपेक्टिव शेयर करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे, अभी मेरी नई बाइक आने वाली है तो मैनी पीपल दे आर आस्किंग मी टू यू नो गो फॉर अफ्रीका ट्विन. उसकी सीट हाइट लो है, अच्छा लगेगा, फ्लिकेबल है, स्ट्रेट रोड्स पे तो पता भी नहीं चलेगा. बट फ्रेंकली गाइज, आई मीन ऑलमोस्ट फॉर 50-60 किलोमीटर्स के लिए मैंने अफ्रीका ट्विन चलाई हुई थी. घाट पर चलाई मैंने, गंदे रोड पर चलाई, स्ट्रेट रोड्स पर चलाई, गंदे ट्रैफिक में भी चलाई थी, सिंगल लेन पर. मुझे ऐसा लगता है कि मेरे हाथ, मेरे आर्म्स में अभी भी उतना ताकत नहीं है कि मैं इतनी हैवी बाइक को संभाल पाऊँगी ऑफ रोड्स में. अगर मैं वो वाला वाटर क्रॉसिंग इमेजिन करूँ ना जो लद्दाख में मैंने किया था, लद्दाख में जो मैं बोली सचिन हमसे ना हो पाई, अगर मैं वहाँ पर सोचूं कि मैं, यू नो, मैंने आपको मेरे होंडा सी बी 500X के वीडियो के टाइम पे भी ये कहा था कि अगर कोई भी बाइक आपको ख़रीदनी है ना, दो मिनट के लिए आँख बंद कीजिए और इमेजिन करिए कि आप इतने गंदे टेरेन पे वो बाइक चला सकते हो कि नहीं चला सकते हो. मैं हमेशा ये करती हूँ. और जब मैंने आँख बंद करके ये सोचा कि क्या मैं होंडा अफ्रीका ट्विन अच्छे से चला पाऊँगी वो वाले ऑफ रोडिंग में जहाँ पर मैंने सचिन को कहा था ना हो पाई, तो आई थिंक आई विल नॉट बी एबल टू डू दैट. क्योंकि इतनी हैवी बाइक अगर मैं ड्रॉप करती हूँ तो उसको उठाने के लिए 8 लोग लगेंगे, जो मुझे नहीं ही चाहिए. कोई भी यार, इन दैट मैटर्स कोई भी हो, किसी को भी बाइक ड्रॉप करना पसंद नहीं है. बट आई फील इज़ कि मैं हमेशा एक ऐसे बाइक की तलाश में हूँ जो कि आपको यू नो लाइट वेट दे, जो आपके पैर नीचे पहुँचे, जो एडी भी हो, जो अपराइट पोस्चर वाली भी हो. तो शायद ब्रूम ही कोई ऐसी बाइक बना ले, यू नेवर नो. सो आई रिक्वेस्ट ब्रूम गियर्स टू मेक सच बाइक फॉर किरण. सो वॉट आई फील इज़ कि अफ्रीका ट्विन इज़ नॉट फॉर मी अभी फ़िलहाल के लिए. आई थिंक वहाँ पर हमें चोकरी मारना चाहिए. मैं नहीं चला सकती हूँ वो फ़िलहाल. शायद मैं फ्यूचर में और स्किल्स डेवलप करूँगी, थोड़े डोले शोले बनाऊँगी, तब शायद जाकर मैं अफ्रीका ट्विन चला सकूँगी. लेकिन अभी के लिए बहुत ही अमेजिंग बाइक आने वाली है व्रूम फैमिली में, तो उसके लिए आप स्टे ट्यून्ड रहिएगा. वो वाला ऑफ रोड अगर मैं So the talking about